हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग। तो फ्रेंड्स, आज हमारे पास एक लेनोवो का सेट है। मॉडल मैं आपको दिखा देता हूँ इसका। लेनोवो A7700 7700। ओके, तो इसमें गाइस चार्जिंग का इशू है। मैंने फ़ोन खोल लिया है ताकि वीडियो लंबा ना बने। इसका चार्जिंग सॉकेट ख़राब हो चुका है या लूज हो चुका है शायद, जो भी है। तो इसे ही हम रिप्लेस कर रहे हैं। पहले तो खोल के देखते हैं। अगर रिप्लेस से काम बन जाएगा तो ठीक, हम ये चार्जिंग सॉकेट इस पर लगाएंगे। अगर नहीं, रिप्लेस से काम नहीं बनेगा तो हम इसकी सप्लाई डालेंगे। ओके, तो सबसे पहले मैं चार्जिंग सॉकेट अलग करते हैं। चार्जिंग सॉकेट अलग करने के लिए तो हमें इसको इजी है। सबसे पहले तो चार्जिंग सॉकेट पर ही हीट मार के हम इसे अलग कर लेते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो सिंपली हम चार्जिंग सॉकेट पर ही हीट मार के इसको अलग करेंगे। ओके, तो चार्जिंग सॉकेट हमने अलग कर लिया है। तो फ्रेंड्स, आप किसी देख सकते हैं इसमें प्लस माइनस दोनों ही साइड के हैं, तो हमें ज़्यादा मेहनत नहीं लगेगी। सिर्फ चार्जिंग सॉकेट इस पर हमें सेट करना है। सबसे पहले तो हम इस पर थोड़ा सोल्डिंग वगैरह करके अच्छे से साफ कर लेते हैं। ओके, ओके, हमने दोनों ही पॉइंटों को सोल्डिंग कर दिया है प्लस माइनस पे, और उस पर नॉर्मली चार्जिंग सॉकेट सेट करेंगे। चार्जिंग सॉकेट सेट करना भी काफ़ी इजी है फ्रेंड्स। चार्जिंग सॉकेट हम आयरन से भी सेट कर सकते हैं, लेकिन मैं इससे ही सेट कर रहा हूँ। इस तरह से इसे कवर करके फिलहाल तो मैं इस पे हीटिंग मार के इसको सेट करूँगा।
ओके फ्रेंड्स, तो आप देख सकते हैं हमने इसको अच्छे से सेट कर दिया है और अच्छे से इसको बिठा दिया है। अब हम इसके जो ये सोल्डिंग है, सॉरी इसके जो पॉइंट्स है इनको हम अच्छे से सोल्डिंग कर देंगे ताकि सप्लाई आगे पहुंच जाए। उसके बाद हम वोल्टेज चेक करेंगे कि सही हुआ कि नहीं हुआ। ओके, तो ये अच्छे से सोल्डिंग हो चुका है। अब हम इसे चेक करेंगे इसका वोल्टेज आया कि नहीं आया। तो DC-V10 पर हम चेक करेंगे वोल्टेज इसका। आप देख सकते हैं इस पे 4 वोल्ट आ चुके हैं। ओके फ्रेंड्स, तो हमारा चार्जिंग रेडी है। ओके, तो आज के वीडियो में बस इतना ही। तो गाइस मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।